हेलो एवरीवन, देखो मैं खेत पे आ चुका हूँ और अभी खेत पे काम हो रहा है। सो छुट्टी का पूरा फ़ायदा उठाते हुए देख सकते हो यहाँ पे बैकग्राउंड में काम पापा कर रहे हैं और यहाँ पे भैया हैं। और देखो, अगर तुम्हें भी काम करने में शर्म आती है तो काम करना ही पड़ेगा, चाहे कुछ करो, चाहे स्कूल में पढ़ाओ चाहे कॉलेज में, काम तो घर आके करना ही पड़ता है। तो काम से शर्माओ मत और जो काम करना है करते रहो। दिखा देते हो। और यहाँ आसपास बढ़िया से हरियाली है, यहाँ पर देख सकते हो चारों तरफ। बस इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं क्योंकि